जैसे जैसे सर्दियों का सीजन जाने लगता है वैसे ही चावल से बनने वाली डिश या चावल के साथ बनने वाली डिश शुरू हो जाती है। और यहाँ पर मैं बना रही हूँ दाल चावल। और दाल चावल वैसे मुझे बड़े ही पसंद है। उसके लिए दाल को अच्छे से वॉश करके दाल को गैस पर चढ़ाने के लिए रख दी। दाल पक रही थी इतने रख दिए मैंने चावल चढ़ाने। फिर कर ली मैंने दाल में तड़का लगाने की तैयारी, जिसके लिए लिए हैं मैंने टमाटर और मिर्च। यहाँ पर सारे मसाले को मैंने एक साथ ही ले लिए हैं। और दाल में तड़का लगाने के लिए मैं लहसुन का ही यूज कर रही हूँ। फिर मैंने मसाले को अच्छे से भूनने के बाद मैंने डाली उसमें दाल और फिर डाला लास्ट में धनिया। और यहाँ पर मेरे दाल चावल बनकर हो गए हैं कंप्लीट। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक।